दोस्तों, ये लड़की बड़ी ही चालाकी से पुलिस वाले का पैसों से भरा बैग चोरी कर लेती है। पुलिस वाला जब पीछे देखता है तब उसे बैग नहीं दिखता है। तब वह सोचता है, अगर बैग नहीं मिला तो बॉस मुझे मार देंगे। इधर ये दोनों पैसों का बंटवारा करके उसे छुपाने का प्लान बना रहे थे। तभी पुलिस वाला आता है और पूछता है कि तुमने किसी को काला बैग ले जाते देखा है क्या? लड़की पूछती है कि सर बैग चोरी हुआ है क्या? पुलिस वाला कहता है तुम्हें कैसे पता? फिर लड़की बोलती है कि सर आप बैग पूछ रहे हैं तो चोरी ही हुआ होगा ना। फिर ये लोग पुलिस वाला को बेवकूफ बना देते हैं। पुलिस वाला जैसे ही वहां से जाने लगता है तभी एक आदमी पुलिस को रोक लेता है और कहता है शांत हो जाओ लैला मजनू, और चोरी का वीडियो पुलिस को दिखाता है। फिर ये लड़की पैसों से भरा बैग पुलिस वाला को दे देती है। फिर पुलिस वाला काफी कुछ सुनाने के बाद उन दोनों को थाने ले जाता है।